एक छोटा सा गरीब लड़का रोड पर चल रहा था। उसने देखा कि एक छोटा सा पपी कचरे के पास ठंड से कांप रहा था। लोग उसके पास से गुजारते रहे, लेकिन किसी ने उस पपी की मदद नहीं की। उस गरीब लड़के के पास खुद खाने के पैसे भी नहीं थे। लेकिन फिर भी उसने अपनी रोटी का आधा हिस्सा उस पपी को दे दिया। पपी ने खुशी से उसका हाथ चाट लिया। उस दिन के बाद वो पपी हमेशा उस लड़के के साथ रहने लगा। कभी कभी छोटी सी मेहरबानी किसी की जिंदगी बदल देती है।